नमस्कार दोस्तों, विलेज बिजनेस आइडिया के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं रामनिवास कुशवाहा और आज हमारी विजिट है एक पोल्ट्री फार्म का जिसका नाम है सोनू पोल्ट्री फार्म, ग्राम पोस्ट कलेर, थाना मेहंदिया कलेर, ये ग्राम पोस्ट थाना में कलेर, ज़िला अरवल, स्टेट बिहार में पड़ता है। और इस फार्म के ऑनर साहब हैं सोनू जी। तो आइए हम जानते हैं उनसे कि ये फार्म कब से शुरू किए हैं, कितना लागत लगा है और क्या इससे प्रॉफिट हुआ नहीं हुआ, इन सारी बातों को इनसे जानने की कोशिश करते हैं। तो सर, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल विलेज बिजनेस आइडिया में। तो सर आप बताइए कि ये जो फार्म है ये कब से शुरू किए हैं आप? ये देखिए, स्टार्ट तो इधर ही, मतलब ये फर्स्ट लॉट है और 2 दिन पहले आया है चिक्स। अच्छा, फर्स्ट लॉट है और 2 दिन पहले आपने डाले हैं? जी जी। अच्छा, तो ये नई फार्म है और अभी ये पहला लॉट ही डाले हुए हैं। तो सर ये पर्सनल है या बहुत सारे लोग कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करते हैं? तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग या पर्सनल है? कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है। ये कंपनी का क्या नाम है, किस कंपनी के थ्रू आपने फार्म शुरू की? ये सुगना से। सुगना। तो सुगना जैसा कि आपको मालूम होगा, सुगना इंडिया का सबसे नंबर 1 पे भी चल रहा है इंडिया में, मतलब ये सप्लाई कर रही है। इसका जो बच्चे हैं या जो इसका पकड़ है जो पूरे इंडिया भर में, पूरे स्टेट में अपना फार्मिंग कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू करवा रही है, तो उसी के थ्रू कर रहे हैं। तो सर ये अभी जो सुगना का जो कॉन्ट्रैक्ट है, इसका ऑफिस इधर किधर है? ऑफिस इसका आपको अरवल में है। अरवल में है। हाँ, तो उसका कोई सुपरवाइजर लोग इधर आते रहता है देखरेख करने के लिए? पर डे विजिट होता है उनका। पर डे होता है? अच्छा, तो उन लोग का क्या मतलब है? बहुत सारे व्यूअर्स नहीं जानते कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कैसे होता है, क्या मतलब उन लोग का रूल नियम है और कैसे कॉन्ट्रैक्ट होता है, क्या मतलब उन लोग आपको कैसे प्रॉफिट कैसे देता है, कैसे आपका पैसा बनेगा इस पर? देखिए, सिंपली इसमें कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में क्या है ना, जैसे कि सारा इन्वेस्टमेंट उसका चूजा से लेकर के जी, मेडिसिन से लेकर के, एडमिनिस्ट्रेशन से लेकर के, फीड का लेकर के, सारा चीज़ का मतलब खर्चा कंपनी देती है। अच्छा, तो ये चूजा कितने दिन में तैयार करने के लिए कंपनी के थ्रू मतलब आपको ऑर्डर मिला है? का देखिए, जैसे कि 35 से 40 दिन के बीच में जी इसका लिफ्टिंग होता है। तो 35 से 40 दिन के बीच में हम क्या मतलब कितना वेट पकड़ लेती है? ये देखिए, इसका एवरेज वेट 2.1 2.34 तक जाता है, यानी 2 kg 100 ग्राम 200 ग्राम ऐसा कुछ करके। अच्छा, तो आपका जो पैसा बनेगा वो किस बेसिस पे बनेगा? वो आपको देखिए, इसमें कॉस्टिंग के ऊपर पैसा बनता है, ठीक है। जैसे कि आप अगर 65 से नीचे कॉस्टिंग करते हैं बर्ड में, अगर 65 रुपया तक मतलब खर्च आता है एक बर्ड पे। जी जी। तो उसमें आपको 8-9 रुपया तक जा सकता है आपका। 8-9 रुपया पर केजी के हिसाब से आपका कमीशन बनेगा। यानी एक बर्ड नहीं 1 kg, यानी 1 kg तैयार करके आप 65 रुपया तक देंगे जी। तो आपको उसमें 9 रुपया मान के चलिए, 9 रुपया आपका कमीशन बना। अगर 65 रुपया से अगर ज़्यादा आप देते हैं, 66 हो गया जी, तो पर केजी 50 पैसा, ऐसा है ना? 50 पैसा आपको कमीशन से काटेगा, यानी 9 रुपया से 50 पैसा काट लेगा। सुगना में काटने का सिस्टम नहीं है। हाँ, क्या करता है? तो इसमें देखिए, अभी तो हम लोग नए हैं, उतना तो एक्सपीरियंस नहीं है। अभी तो पहला लॉट निकलेगा तो सारा का सारा नियम कानून मालूम होगा। फिर भी जो आपका अनुमान है कुछ तो तरीका मालूम होगा, तभी आप कर। कोई डिडक्शन वगैरह कुछ नहीं है, इसका तो फिक्स है। हाँ, इसका मिनिमम रेट है आपको 6.5 रुपया। 6.5 रुपया? अच्छा कमीशन। अच्छा, इससे ऊपर जाएगा आपको 11.5 तक जाता है इसका। अच्छा, 11.5 तक जाता है अगर आपने 65 से कम करके दिए तो जी। लेकिन 65 से अगर भाग गया तो कोई उसका मतलब मिनिमम 6.5 होगा। अच्छा, 6.5 में आपको हिसाब से करके देगा, इससे कम में नहीं। तो अभी आपका ये जो लॉट है कितने मतलब 100 बच्चा डालें, चिक्स कितना 100 डालें? इसमें पर सर्कल में 500 चिक्स है इसमें, ठीक है। पर सर्कल में 1 2 3 4 5 इस साइड है, 5 इस साइड है, ठीक है। हाँ, तो वहाँ पे 5000 हुआ जी। और एक कुछ और उधर ज़्यादा, उधर स्क्वायर में करना पड़ा है, कुछ प्रॉब्लम तो हो रहा था, इसलिए स्क्वायर बनाना पड़ा। अच्छा, स्क्वायर। तो टोटल कितना हो गया? टोटल इसमें देखिए, कैपेसिटी तो वही बताया कि 7500 स्क्वायर फीट है। 7500 स्क्वायर फुट है जी। चौड़ाई कितना है इसका? चौड़ाई इसका है आपका 26.5 फुट। 26.5 फुट जी जी। और टोटल एरिया लंबाई लेकर के 7500 स्क्वायर फुट हो गया। अभी जो चिक्स डाले हैं कितना 100 चिक्स है? 5000 5500 चिक्स है। अच्छा, तो ये सुगना कंपनी का तो स्पेशल दाना आता है, जैसा कि देख रहे हैं यहाँ सुगना लिखा हुआ है। यहाँ पे सुगना का एक कंपनी का ही दाना है और सुगना कंपनी का ही चिक्स होता है। ये प्राइवेट नहीं लाता है, उन्हीं लोग का हैचरी है, उन्हीं लोग का ये दाना है सब कुछ।
तो ये अभी तो प्री स्टार्टर ये दाना होगा जी, अभी प्री स्टार्टर है ये देखिए, ये प्री स्टार्टर दाना है, ये एक कंपनी का ही दाना है, सारा कुछ कंपनी प्रोवाइड करती है, बच्चे चिक्स दाना मेडिसिन वगैरह, और 65 रुपये पर केजी तक इन कॉस्ट वो जोड़ती है और उस हिसाब से इनका कमीशन बनेगा। अगर 65 से ऊपर देते हैं तो मतलब 6.5 रुपया से लेकर 11 रुपया के बीच में आपका कमीशन कैलकुलेट करेगा, आपका कैसा परफॉर्मेंस रहा उसके हिसाब से। तो सर ये शेड बनाने में टोटल कितना लागत लग गया? शेड अगर आपने तो काफ़ी हाई फाई बनाए हैं। जी, इसमें टोटल इन्वेस्टमेंट मेरा 12 लाख रुपया लगा है, जिसमें कि वो इंक्लूड है ऑफिस बनाया हम लोग। ऑफिस में टोटल अलग से आपने खर्चा कितना किए हैं? ऑफिस में मेरा वही मान के चलिए 2.25 लाख लगा है। 2.25 लाख जी। अब बाकी के इसमें यानी 10 लाख मान लीजिए इस शेड में। इस शेड में 10 लाख रुपया, जिसमें आपको मिट्टी से भराने में लग गया होगा, क्योंकि बाकी चारों ओर जो ज़मीन है काफ़ी नीचा था। 500 टेलर मिट्टी इसमें लगा है। 500 टेलर जी। क्योंकि ये ज़मीन उपजाऊ था, धान गेहूँ होता था, तो आपने इसको ऊंचा किया है, तो मिट्टी में आपको काफ़ी पैसे गए हैं, 500 टेलर गए हैं। और पहला लॉट है, तो क्या मतलब कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू काम करने में ज़्यादा आपको अच्छा लगा या पर्सनल करने में, क्या दोनों में क्या मतलब कंपैरिजन है? पर्सनल आप तभी कीजिए जब आपको अच्छा एक्सपीरियंस हो जाए। अच्छा एक्सपीरियंस हो जाए, जी जी। और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में क्या है कि आपको ज़्यादा टेंशन नहीं है, सारा देख रेख कंपनी करेगा। जी जी जी। तो एक इन्होंने बहुत अच्छी बात बोली है। अपने व्यूअर्स को मैं बताना चाहूँगा कि इनका कहना है और मेरा भी ऐसा मानना है कि जो व्यूअर्स नए हैं, जो पोल्ट्री फार्मिंग करना चाहते हैं, तो शुरू में किसी कंपनी के थ्रू वो अपना काम स्टार्ट करें। उसमें क्या होता है कि कंपनी वाले सारे देख रेख करते हैं, उनका डॉक्टर आता है, सुपरवाइजर आता है, सारा कुछ वो बताता है और आपको अच्छा खासा नॉलेज सीखने को मिल जाएगा। जब आप ट्रेंड हो जाएंगे तो आप पर्सनल कर सकते हैं। लेकिन इसमें क्या है कि आपको सेलिंग का कोई टेंशन नहीं है। पर्सनल में है कि उसमें पैसा तो लगाना ही पड़ता है, साथ ही साथ माल तैयार होने पर आपको सेलिंग का टेंशन है। आपका अप्रोच होना चाहिए किसी डीलर के द्वारा, कंपनी के द्वारा, कटर के द्वारा। अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि मेरा माल लॉट निकल जाएगा, तभी आप पर्सनल तौर पे कीजिए, नहीं तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से ही आप शुरू कीजिए और लास्ट तक जाइए। तभी इनका तो पहला बैच है, जब इनका लॉट निकलेगा तो विशेष इनका जानकारी होगा, क्या बचत हुआ, किस रेट से इनका कमीशन मिला। तो जब इनका लॉट निकलेगा तो मैं कोशिश करूँगा दोबारा फिर इस फार्म पे आने का और वीडियो बनाने का। तो अभी के लिए इतना ही बस। मैं अपने व्यूअर से कहना चाहूँगा कि जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। तब तक के लिए बाय दोस्तों।